तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग। स्वागत है आपका फार्मेसी ट्यूटोरियल के यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम लोग बात करेंगे प्रीटॉन सीएस कफ सायरप के बारे में, जो कि सूखी खांसी का इलाज है, जो कि जीएसके कंपनी बनाती है। गैलेक्सो स्मिथ किनले इस दवा को मैन्युफैक्चर करती है और सूखी खांसी के इलाज में ये सायरप बहुत काम में आता है। ठीक है, अब इसके बारे में बात करते हैं। ये जो प्रीटॉन सीएस सायरप है, ये 3 ड्रग के कॉम्बिनेशन से बना है। ठीक है, ये कैसे रिलीव करता है, ये रिड्यूस करता है एक्टिविटी कफ सेंटर की में ब्रेन में जाके ये दवाई काम करती है, जो कि कफ सेंटर में जो ब्रेन में जो कफ सेंटर का जो वो है रिसेप्टर, उस पर अटैक करते हैं ये, और वहाँ से कफ को कम करते हैं। ये कैसे कफ को रिलीव करते हैं? एलर्जिक सिम्टम्स लाइक कफ, रनी नोज, वाटरी आइज, स्नीजिंग, थ्रोट इरिटेशन, थ्रोट इन्फेक्शन, ये सबको ये सायरप ट्रीट करता है। अब प्रीटॉन सीएस सायरप का काम क्या है, कैसे लेना है? खाने के पहले भी ले सकते हैं और खाने के बाद भी ले सकते हैं। ठीक है, इसका जो डोज है ये कौन डिसाइड करता है? डॉक्टर डिसाइड करता है, जो कि पेशेंट की कंडीशन के ऊपर क्या डिपेंड करता है। ठीक है, यू शुड कीप टॉकिंग दिस मेडिसिन फॉर एज लॉन्ग एज योर डॉक्टर रिकमेंडेशन। मतलब इसमें लिखा गया स्पेशली कि बिना डॉक्टर की सलाह के आपको इस दवाई को नहीं लेना है। ठीक है, यदि अगर आपको कुछ सिम्टम्स लगते हैं, जो कि साइड इफेक्ट्स लगते हैं, आपको कॉस्ट लगते हैं, तो आप इस दवाई को डॉक्टर के पास वापस जा सकते हैं और डॉक्टर से अल्टरनेट ब्रांड को प्रीफर भी करवा सकते हैं। अब इसके बेनिफिट्स के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। प्रीटॉन सीएस सायरप के बेनिफिट्स के बारे में, तो ये ड्राई कफ के ट्रीटमेंट में यूज होती है प्रीटॉन सीएस सायरप, जो कि जो रनी नोज है, स्नीजिंग है और थ्रोट इरिटेशन में काम में आती है। अब साइड इफेक्ट के बारे में बात कर लेते हैं प्रीटॉन सीएस सायरप के। प्रीटॉन सीएस सायरप का साइड इफेक्ट स्लीपीनेस कॉज कर सकती है और स्टोमक अपसेट भी कर सकती है। अब इसका अल्टरनेट ब्रांड के बारे में बात कर लेते हैं। तो फ्रेंड, अल्टरनेट ब्रांड के बारे में बात करने से पहले मैं आपको एक चीज़ ये बता दूं कि बिना डॉक्टर के सलाह के आपको अल्टरनेट ब्रांड को प्रीफर नहीं करना है। पहले डॉक्टर की सलाह लें, उसके बाद ही आप अल्टरनेट ब्रांड को प्रीफर करें। तो कोडिस्टार डीएक्स कफ सायरप इसका अल्टरनेट ब्रांड है। फिर एमिकोल डीएक्स कफ सायरप को प्रीफर कर सकते हैं। फिर कोरेक्स डीएक्स कफ सायरप को आप प्रीफर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये इसके अल्टरनेट ब्रांड्स के बारे में हमने बात करी थी। यदि अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए और हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो।